चाहे कोई पूजा पाठ हो या कोई हवन हो या तंत्र का कोई कार्य हो, उसमें लौंग का महत्व आपने देखा होगा। लौंग एक बहुत ही चमत्कारी चीज़ होती है। यहाँ तक कि जब शनि देव की कोई बाधा आती है तो उसमें भी लौंग का प्रयोग किया जाता है। और किसी भी तरह की जब तंत्र बाधा हो या तांत्रिक कार्य करते हैं उसमें भी लौंग का बहुत ही महत्व है। यहाँ तक कि किसी भी देवी की पूजा करते हैं, श्री हनुमान जी की पूजा करते हैं, उसमें भी लौंग का बहुत महत्व है। लौंग से विभिन्न प्रकार के हवन किए जाते हैं और लौंग का भोग भी लोग लगाते हैं। जो लोग लौंग का भोग लगाते हैं, कपूर में, कपूर की जो बाती होती है उसमें लौंग लगा सकते हैं, या जो घी का दीपक होता है उसमें लौंग डाल करके घी का दीपक जलाते हैं। दोस्तों ये बहुत ही चमत्कारी चीज़ होती है। दोस्तों आइए जानते हैं लौंग का जो भोग लगाने से हमें किस किस तरह के फल प्राप्त हो सकते हैं, और जो लौंग जब जलाते हैं या लौंग का जब भोग लगाते हैं तो चट चट की जो आवाज़ आती है वो क्या दर्शाती है। दोस्तों मेजर टिप्स सिग्नम चैनल में आपका स्वागत है। आपको जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को जरूर शेयर करिएगा। तो सबसे पहली चीज़ तो बता दें आपको कि लौंग जो होती है वो एकमात्र ऐसी चीज़ होती है जिससे पूरी देवी की जो पूजा होती है उसका भोग केवल लौंग से अगर कोई लगाता है तो भी वो संपन्न कर सकता है। ऐसा बहुत ही महापुरुषों ने हमको बताया है। दोस्तों लौंग जो होती है वो देवी को सीधे प्रसन्न करती है। अब उसको कैसे भोग लगाना चाहिए इसकी मैंने अलग वीडियो बनाई है, लेकिन आप इसको मोटा मोटा समझ लीजिए कि जो लौंग हम पूजा के लिए प्रयोग करें वो पूरी मतलब होनी चाहिए, उसकी फूल उसका ज़रूर होना चाहिए। अगर उसका फूल नहीं है तो उसका कदापि प्रयोग नहीं करना चाहिए। और देवी की अगर पूजा कर रहे हैं तो जोड़े में लौंग का प्रयोग करना चाहिए। हनुमान जी की पूजा कर रहे हैं तो विषम संख्या में लौंग का प्रयोग करें। दोस्तों पूजा पाठ में इसका बहुत ही महत्व है। अब दोस्तों जो ये लौंग होती है जब ये जलाते हैं तो ये चट चट की जो आवाज़ आती है वो क्या दर्शाती है। जब भी लौंग को हम जलाते हैं पूजा करते समय और अगर उसमें चटकारे की आवाज़ आती है चट से, तो इसका मतलब जो जिस देवी की हम पूजा कर रहे हैं या जो तंत्र का कार्य कर रहे हैं या किसी मनोकामना के लिए हमने कोई हवन करा है, ये किसी भी हमारे मन में अगर कोई इच्छा भाव है, नहीं है तो कोई बात नहीं, अगर है तो वो बिल्कुल सकारात्मक दिशा में हम जा रहे हैं। मतलब हमारी जो मेहनत है, हमारी जो पूजा है वो हमारे इष्ट ने स्वीकार कर ली। दोस्तों इस तरह के संकेत शास्त्रों में भी बताए गए हैं। अब दोस्तों आपको बताएं जब लौंग कहीं भी जलाई जाती है, लौंग का जब भोग लगाया जाता है कपूर में खासकर या हवन में, तो वहाँ से नकारात्मकता बिल्कुल समाप्त हो जाती है। जो हवन करा रहा होता है उसको जो मतलब संकल्प लेता है उसके शरीर से, उसके घर से नकारात्मक बिल्कुल शांत हो जाती है। अब दोस्तों इससे लौंग से कई तरह के जो है तंत्र, कई तरीके की जो पूजा पाठ से कई तरीके के फल प्राप्त होते हैं। अलग अलग इष्ट से अलग अलग तरह के फल प्राप्त होते हैं। दोस्तों वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी लेकिन मैं आपको बहुत ही थोड़ा संक्षेप में बताता हूँ कि अगर ग्रह कलेश चल रहा है, किसी घर में बहुत ज़्यादा दिक्कत चल रही है, घर में लड़ाई झगड़े हो रहे हैं बार बार, तो बहुत ही सूक्ष्म उपाय आपको बता रहे हैं कि बृहस्पतिवार को 11 लौंग ले लीजिए और पीले कपड़े में बांध करके उसको मुख्य द्वार पर टांग दीजिए। और दोस्तों ये लौंग ऐसी जगह टंगी हो कि उसको कोई डिस्टर्ब ना करे बार बार। दोस्तों आप देखेंगे कि हर बृहस्पति को उसको बदलते भी रहिए। दोस्तों कुछ दिन बाद ऐसा होगा कि क्या जितने भी ग्रह कलेश होंगे वो घर में किसी भी तरह की जो नकारात्मक बाधा होगी वो सब शांत हो जाएंगे। दोस्तों अगर कोई व्यक्ति धन प्राप्त करना चाहता है, बहुत ही प्रयास करता है लेकिन उसका काम अच्छा नहीं चल रहा, काम चल रहा है लेकिन वो धन एकत्र नहीं कर पाता है, बहुत ही दिक्कतें चल रही हैं, तो श्री हनुमान जी का सहारा लेना चाहिए। दोस्तों श्री हनुमान जी को लौंग भेंट करनी चाहिए और श्री हनुमान जी के पास हमको घी का दीपक जलाना चाहिए और घी का दीपक जलाने के बाद उनसे हमको प्रार्थना करनी चाहिए और श्री हनुमान चालीसा का पाठ करना चाहिए कम से कम 5 बार या 11 बार या 21 बार, 100 बार, अगर 100 बार कर लेते हैं तो बहुत ही अच्छा रहेगा। दोस्तों ऐसा करने से क्या होता है कि श्री हनुमान जी की कृपा हमको प्राप्त होने लगती है और वो जो जिस लिए हम ये कार्य कर रहे हैं मतलब वो कार्य हमारा बिल्कुल सिद्ध होगा और जो धन प्राप्त के रास्ते होते हैं वो खुल जाते हैं। क्योंकि धन प्राप्त में जो बाधा आती है वो राहु के कारण आती है और जो शनि होते हैं, और ये दोनों ग्रह जो होते हैं वो बहुत ही श्री हनुमान जी की कृपा से उनको बहुत ही ज़्यादा जो है नकारात्मकता आएगी और उससे क्या होगा कि हमारा जो धन प्राप्त करने का जो साधन है वो बिल्कुल सहज हो जाएगा। दोस्तों जैसे बताएं आपको जो राहु होता है उसको शांत करने के लिए, राहु को शांत करने के लिए लौंग का विभिन्न प्रकार प्रयोग किया जाता है और सप्तशती में का पाठ करते समय, उसका हवन करते समय और किसी भी देवी का मंत्र का जब पाठ करते हैं तो लौंग से आहुति जरूर देनी चाहिए। और अगर आप रोज़ इसको करना चाहते हैं तो हवन तो कभी कदार होता है, तो उसके लिए क्या करें, लौंग ले लीजिए, लौंग को पीछे से पकड़िए, उसका मुँह